বাড়ি গল্প করতে কাহিছে ফেজি আইবে বাড়ি গল্প করতে কাহিছে ফেজি আইবে
आंगनबाड़ी वाला प्लास्टिक है कहीं से सूझी आई है।
हम बारी वाले प्लास्टिक क्या करें इसे सोची आई है। दो इसमें लाए तुम काटा क्या मिठू तुमको बहुत बदमाश है। इधर आ गया मिठू को मजा ना होगा ना मजा उधर नहीं काटेगा। बहुत बदमाश है। हम बारी वाले प्लास्टिक क्या करें इसे सोची आई है।
বাড়ি বাড়ি প্লাস্টিক এসে সজিয়ে যায়।
आंगनबाड़ी वाले प्लास्टिक क्या कहीं से सूझी आई है।